हेलो दोस्तों, नमस्कार। हिंदी होम टिप्स में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे आलू की पूरी। आलू की पूरी बनाने के लिए हमें चाहिए आटा, उबले हुए आलू जो मैंने पहले से कद्दूकस कर रखे हैं, पानी, हरा धनिया, तेल, लाल मिर्च, पिसा धनिया, हल्दी और नमक। आलू की पूरी बनाने के लिए सबसे पहले हम लगाएंगे आटा। तो आइए हम सबसे पहले आटा लगाते हैं। इसमें हम डालेंगे आलू, लाल मिर्च, धनिया, नमक स्वाद अनुसार। इसमें तेल डाल देंगे। तेल डालने से पूरियां अच्छी खस्ता और कुरकुरी बनती हैं। इन पूरियों को आप नाश्ते में या फिर किसी स्पेशल त्योहार पर, जैसे आप होली आ रही है, होली पर बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और अच्छी होती है। और डालेंगे हरा धनिया, और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के सख्त आटा गूंथेंगे। ये देखिए, अब आटा गूंथ के तैयार हो गया है। अब हम इसे 20 मिनट के लिए ढककर रखते हैं। अब ये देखिए 20 मिनट हो चुके हैं और आटा अच्छे से सेट हो गया है। अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयां बनाएंगे और पूरियां बेलेंगे। अब हम इस आटे में से छोटी छोटी नींबू के बराबर की लोइयां तोड़ेंगे। देखिए, मैंने यहाँ 4 लोइयां तोड़ के रखी हैं। अब हम इनकी पूरियां बनाएंगे। पूरी बनाने के लिए हम लेंगे चकला, वही बेलन, अब हम हल्के हाथ से इसकी पूरियां बेलेंगे। छोटी छोटी पूरियां बेल के रख लेंगे। चिपके हैं तो इस पर थोड़ा सा तेल लगा सकते हैं। देखिए, मैंने 4 पूरियां बेल ली हैं। अब हम इन्हें सेकेंगे। अब ये देखिए, हमारी कढ़ाई में तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें पूरियां तलेंगे। देखिए, पूरी बन चुकी है हल्की गोल्डन ब्राउन होने के बाद। अब इसे अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। धन्यवाद।